दुनिया के 3 सबसे खतरनाक और निडर जानवर। नंबर 3 हनी बैजर। छोटा सा ये जानवर खतरनाक होने के साथ बेहद ही गुस्सैल और आक्रामक होता है, जो अपने से बड़े जानवरों से भिड़ने की भी ताकत रखता है। इस जानवर की स्किन बहुत ही हार्ड होती है, जिस पर सांप के जहर का भी असर नहीं होता, और जैसे ही ये किसी सांप को देखता है तो तुरंत उसे मारकर खा जाता है। नंबर 2 प्रेइंग मैंटिस। पूरी तरह से मांसाहारी ये कीड़ा दुनिया के सबसे डेंजरस कीड़ों में से एक है, जो अपने से बड़े जानवर की भी गर्दन तोड़कर उन्हें मार डालता है। ये कीड़ा छोटे पक्षी, छिपकली और सांपों को भी अपना शिकार बना लेता है। नंबर 1 ओटर। ये जानवर इतना खतरनाक और गुस्सैल होता है कि मगरमच्छ और एनाकोंडा को भी अपना शिकार बना लेता है। नुकीले दांतों से भरा इसका जबड़ा इतना मजबूत होता है कि किसी भी जीव की खाल को आसानी से फाड़ सकता है। ओटर झुंड में रहकर शिकार करते हैं और इन्हें इंसानों पर भी हमला करते हुए देखा गया है।